गुलाम इन बारिशों के लिए ही नहीं, जिस वक्त मेरे आका की इज्जत की बात आए हमारी गर्दनें हाजिर है, हमारी गर्दनें हाजिर है। या रसूल अल्लाह, अपने इन गुलामों को कबूल फरमा ले, अपने इन गुलामों को कबूल फरमा ले, अपने इन गुलामों को कबूल फरमा ले। आका आपकी बात हमारे चाहने से, हमारे कहने से भी सिवातर है। सरवर कहूं के मालिक व मौला कहो तुझे, बाबे खलील का गुले ज़ेबा कहो तुझे।